को शुरू किया। चिडेट गांव के लोगों के जोश एवं उत्साह से प्रभावित होकर श्री वी.के. सिन्हा सचिव तथा श्री नितिन चंद्र संयुक्त सचिव ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार ने 14 अप्रैल 2011 को चिडेट गांव का दौरा किया। इस दौरे के दौरान जिला एवं मंडल स्तर के अधिकारियों के साथ श्री आर सुब्रमण्यम, प्रधान सचिव ग्रामीण विकास मंत्रालय, आंध्र प्रदेश सरकार भी उपस्थित थे। गांव में हुए परिवर्तन के कारणों को जानने के लिए श्री वी.के. सिन्हा ने समुदाय के साथ बातचीत की तथा उनके साथ गहरी चर्चा की तथा उपलब्धियों की सराहना की। मैंने पाया है कि सामुदायिक भावना जो सभी पंचायत एवं सभी विकास कार्यों के पीछे शक्ति के रूप में काम करती हैं, इस पंचायत में उत्पन्न हो चुकी है। सबसे आश्चर्यजनक बात शराब से दूर होना है, क्योंकि शराब गरीबों और अमीरों दोनों के लिए अभिशाप है। ऐसा महान कदम उठाने के लिए मैं समूचे गांव का अभिवादन करता हूं। हमने पाया है कि विभिन्न क्षेत्रों में अनेक विकास कार्य हो रहे हैं तथा सामाजिक वानिकी वहां मौजूद है और वहाँ एनपीएम है जहाँ आप प्राकृतिक खेती कर रहे हैं। इस प्रकार अनेक कदम उठाए जा रहे हैं। वहाँ सफाई की व्यवस्था है और मैं विश्वास दिलाता हूँ कि भारत सरकार की ओर से आपको निधियों की कमी नहीं होने दी जाएगी। उन्होंने स्वयं सहायता समूहों तथा MGNREGS के श्रम शक्ति संघों से भी बातचीत की तथा उनके प्रयासों की सराहना की। श्री वी.के. सिन्हा की बातचीत से राज्य में MGNREGS के तहत खुले कुओं की गहराई से संबंधित वर्तमान नियमों में ढील का मार्ग तैयार हुआ। 60 किसानों को MGNREGS के तहत प्रायोगिक आधार पर खुले कुओं की गहराई बढ़ाने का कार्य करने की अनुमति दी गई। उन्होंने उन लोगों से भी बातचीत की जिन्होंने स्थायी कृषि, NPM, गैर कीटनाशक प्रबंधित विधि को व्यवहार में उतारा तथा एक किसान के खेत का दौरा भी किया। गांव के लोगों की उपलब्धियों से प्रभावित होकर श्री वी.के. सिन्हा तथा श्री नितिन चंद्र उस गांव में पूरी रात ठहरे तथा चिडेट गांव के इतिहास में एक यादगार लम्हा छोड़ा। चिडेट गांव तो विकास के पथ पर आगे बढ़ ही रहा है। अपार राज्य में चरणबद्ध ढंग से 22 ग्रामीण जिलों के 78 और गांवों में की कैप पहल को दोहराने की दिशा में आगे बढ़ चुका है।